सो हे गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आई होप आप सब बढ़िया होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि अगर गाइस आप लोग जीबी व्हाट्सएप यूज़ करते हैं या फिर गाइस आप लोग एफएम व्हाट्सएप यूज़ करते हैं तो गाइस कभी ना कभी आप लोगों के साथ एक प्रॉब्लम जरूर होता होगा कि गाइस आपके व्हाट्सएप पे कोई अगर मैसेज करता होगा तो मैसेज तो आपके व्हाट्सएप पे आता होगा, लेकिन जो नोटिफिकेशन आता है तो नोटिफिकेशन आता होगा तो उसका जो साउंड बजता है, नोटिफिकेशन जो टोन बजता है वो नहीं बजता होगा, जिसके वजह से गाइस आपके व्हाट्सएप पे कोई भी मैसेज करता होगा तो आपको पता ही नहीं चलता होगा कि आखिर करके किसने मैसेज किया है। तो इससे गाइस आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती होगी। तो आज के इस वीडियो पे गाइस मैं इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ला दिया हूँ। आपका जो भी प्रॉब्लम है गाइस एकदम 100% सॉल्व हो जाएगा। तो गाइस आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए, वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाला है आप लोगों के लिए। तो आप लोग गाइस अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिए, और हमारे चैनल पर आप लोग गाइस नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि गाइस मैं जब भी न्यू वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले आपको देखने को मिल जाएगा। और हाँ गाइस, आप लोग अभी तक मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हैं तो मेरे इंस्टाग्राम आईडी का जो यूजर में स्क्रीन पे शो हो जाएगा, तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर से फॉलो कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। सो गाइस मैं आ चुका हूँ मोबाइल के स्क्रीन पे। उसके बाद गाइस आपको सबसे पहले तो क्या करना है, गाइस आपको अपने फ़ोन का जो सेटिंग है इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद गाइस आपको नीचे के साइड में स्क्रॉल करना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे लिखा हुआ है ऐप्स करके। आपके फ़ोन में गाइस यहाँ पे एप्लीकेशन भी लिखा हुआ हो सकता है, तो उस पर गाइस आपको क्लिक कर देना है। ओके, इस वजह से क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ इस तरीके से गाइस आपको यहाँ पे जो है ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सबसे ऊपर के साइड में आप लोग देख सकते हैं गाइस यहाँ पे लिखा हुआ है ऐप मैनेजमेंट, यहाँ पे गाइस आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद सर्च वाला ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पे क्लिक करके आपको सर्च कर लेना है व्हाट्सएप जैसे सर्च कर लेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से ऑप्शन आपको फिर से देखने को मिलेगा। तो गाइस ऊपर के साइड में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है मैनेज नोटिफिकेशंस, तो गाइस आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे देख सकते हैं इसको अलाउ कर देना है। अगर ये आपका ऑफ होगा तो इसको गाइस आपको ऑन कर देना है कुछ इस तरीके से। आपका मान लीजिए कुछ इस तरीके से ऑफ होगा, ठीक है, तो गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके इसको जो है ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद गाइस आपको नीचे के साइड में जाना है कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे आप लोग गाइस देख सकते हैं ग्रुप नोटिफिकेशंस लिखा है, इसको भी गाइस आपको ऑन कर देना है। इसके नीचे में लिखा हुआ है मैसेज नोटिफिकेशन, इसको भी गाइस आपको ऑन कर देना है। बाकी गाइस आप लोग नीचे के साइड में देख सकते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो जितना भी ऑप्शन नीचे दिया हुआ है इसको सबको आपको गाइस ऑन कर देना है। ओके, ऑन करने के बाद गाइस अगर आपका प्रॉब्लम सही हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं होता है तो गाइस मैं आपको बताता हूँ कि आपको और क्या सेटिंग करना है। तो गाइस उसके लिए आपको अपना व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद गाइस आपको क्या करना है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं राइट साइड में 3 डॉट बना हुआ है ऊपर में, तो यहाँ पे गाइस आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे आप लोग क्लिक कर देंगे तो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सेटिंग्स लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है नोटिफिकेशंस, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे आप लोग क्लिक कर देंगे तो ऊपर के साइड में आप लोग देख सकते हैं गाइस यहाँ पे लिखा है कन्वर्सेशन टूल्स लिखा हुआ है। तो ये गाइस अगर आपका ऑफ है तो इसको आपको ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद गाइस आप लोग नीचे के साइड में इधर देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा है यूज हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशन, तो इसको भी गाइस आपको ऑन कर लेना है। अगर आपका ऑफ है तो इसको आप ऑन कर लीजिएगा। ऑन करने के बाद गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है रिएक्शन नोटिफिकेशन, इसको भी आपको ऑन कर लेना है। बाकी नीचे में आप देख सकते हैं यहाँ पे गाइस 2 ऑप्शन, ठीक है, एक यूज हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशन से इसको आपको ऑन कर लेना है, इसके नीचे रिएक्शन नोटिफिकेशन से इसको भी आपको गाइस ऑन कर लेना है। तो ये जितना भी दिया हुआ इधर सबको आपको गाइस यहाँ पे ऑन कर लेना है। जैसे आप लोग ऑन कर लेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा, मैं 100% गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिए, और हमारे चैनल पर आप लोग नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिए। फिर मिलते हैं गाइस एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।